हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है नई वीडियो में। आज के टॉपिक नोटिफिकेशन साउंड किस प्रकार से चेंज करता बताऊंगी फ्रेंड्स। इसके लिए आपको सेटिंग को ओपन करना है एंड सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको इस प्रकार से इंटरफेस आता है। मेरे पास सैमसंग का फ़ोन है एंड इसके बाद आपको यहाँ दिखता है साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है एंड इस पर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक कर देंगे। आप जिसमें भी सिम डाल के इसी का रिंगटोन सेट करेंगे। सिम 1 में मैं ज़्यादा सिम डालती हूँ तो मैं इसका ही सेट करूँगी। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से सेट करेंगे। यहाँ पर जो पसंद आता है वो आप साउंड सेट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे को स्माइल पसंद है इसके बाद बैक कर देंगे। बैक करके आपका सेट हो जाता है। जो पसंद है तो उस पर क्लिक करके बैक कर देते हैं तो आपका सेट हो जाता है। देख सकते हैं फिर से सेट हो गया राइस। एंड इस तरीके से आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब करो फ्रेंड्स। तब तक के नमस्कार।